दर्द ये निकलेगा यहाँ से, दोस्तों ये निकल के अंदर डॉक्टर साहब द्वारा देखिए गद्दी यहाँ की फट गई है L4 L5 की। दर्द का इलाज करते हैं। सांस लो जरा, छोड़ना है डॉक्टर सांस। साहब के लिए एक कमेंट जरूर कीजिए। गुड, बेटर, बेस्ट। वेरी गुड। और वीडियो देख के आप घर पे प्रैक्टिस ना करें, जाओ नीचे। नहीं वेरी तो गुड। दिक्कत भी हो सकता है। बस बस ट्रेन डॉक्टर से इलाज करवाएं तो ज़्यादा रिजल्ट अच्छा मिलेगा। ढीला छोड़। ये देखिए।